नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल स्टूडेंट वाला में। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो देखिए, मैं अनु कुमार शर्मा आपके लिए एक इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ। आप लोगों का काफ़ी डिमांड था कि CCA वालों का मिनिमम कटअप क्या रहने वाला है और CCA में जो ज़्यादा नंबर ला रहे हैं ये ओपन में कैसे जाएंगे, ये मेन हम लोग का टॉपिक रहा है। तो आइए इस बोर्ड के माध्यम से, इस चैनल के जरिए आप लोगों तक मैं पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं, बताने का। आप लोग आइए देखिए और समझिए कि कैसे मिनिमम कटअप बनेगा और ज़्यादा कटअप नंबर लाने वाले ये कैसे ओपन में जाएंगे। तो देखिए, आइए इस बोर्ड पे हम लोग समझते हैं कि आप लोगों को पता है कि RRB रेलवे ग्रुप डी 2024 का जो है CCA का सीट था 6400। अभी आप लोगों को पता होगा, मेन बात जो मैं बताने जा रहा हूँ, TCS के जरिए आंसर की आ गया है, ठीक ना। तो आप लोग जान जाइए कि आप लोग अपना आंसर की प्रत्येक आंसर को देखिए और 1/3 करके आप लोग जान पाइए कि हाँ कितना नंबर आपका आ रहा है फाइनल, ठीक ना। तो आइए समझते हैं हम लोग कि CCA का सिलेक्शन होता कैसे है। CCA का सिलेक्शन जो है आपका देखिएगा, CBT का 2/3 और NSC का 1/3 को फाइनल स्कोर में कंसीडर किया जाता है। और देखिए, ऑल ओवर इंडिया में CCA ये 45,000 है, जो कि 2000 ऑल ओवर इंडिया में CCA का कुल संख्या जो है 18 से लेकर 2024 तक का, ये RTI के जरिए जानकारी किया है। ये RTI के जरिए जानकारी हुआ है कि 45,000 ये रियल CCA हैं, जिनका सिलेक्शन जो है इस भर्ती में जो फॉर्म भरे हैं वो रियल CCA वालों का ही होगा। तो इतना तो हम लोग जान पाए हैं कि क्या कुछ रियल CCA जो है ये टोटल जो है 6400 इस बार फॉर्म में भरे हैं। उन लोगों का रियल CCA वालों को ही दिया जाएगा। फाइनली कटअप इन्हीं लोगों का होगा। 2019 के भर्ती में उन लोगों का जो है नंबर ऑफ सीट ज़्यादा था और नंबर ऑफ अप्लाई जो किए थे CCA वाले वो कम थे, इसलिए उन लोगों का उस बार ओपन वालों को दे दिया गया था सीट, CCA का कोटा। मगर इस बार ऐसा नहीं होगा, 100% रियल CCA वालों को ही भर्ती मिलेगा। तो देखिए इसमें क्या है, 30% जो है CCA ऐसे हैं बच्चे जिनका 30% जो है ऐसे CCA हैं जिनका देखिएगा मार्क्स जो है काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। CBT का 2/3 करने पर 2/3 CBT का मार्क्स जो है 40 से 55 नंबर आ रहा है। ये 30% जो ऐसे बच्चे हैं इस बार CCA वाले, 30% में रियल का बात कर रहा हूँ, जिनका CBT स्कोर जो है 40 से लेकर 55 नंबर आ रहा है। और 70% ऐसे बच्चे हैं 70% ऐसे बच्चे हैं जिनका 70% ऐसे बच्चे हैं जिनका देखिए CBT का 2/3 काट के जो है उन लोगों का 20 से 35 नंबर आ रहा है। देखिए गौर से देखिए, 30% रियल CCA जो पढ़ने में अच्छे हैं, जिनका तैयारी बढ़िया है, और 30% ऐसे बच्चे हैं जिनका 40 से 55 नंबर आ रहा है। और जो 70% ये एवरेज बच्चे हैं, ये एवरेज बच्चे हैं जो कि 70% है, ये उन लोगों का है जो इन लोगों का देखिए 2/3 जो है काट के बेचारे का 20 से 35 नंबर आ रहा है। तो देखिए कैसे इजाफा होगा। तो आइए हम जानते हैं 30% जो है रियल CCA वाले, जिनका मैंने अभी बताया था कि जो है 40 से 55 नंबर ला रहे हैं, और उनका NSC मार्क्स जोड़ने पर कितना नंबर आएगा।
तो देखिए 30% जो रियल सीसीए है, इन लोगों का 40 नंबर से 55 नंबर ये सीबीटी का है, ठीक ना। और एनएससी जब जोड़िएगा, एनएससी जब हम लोग इनको जोड़ेंगे तो मिनिमम जो है एनएससी आज के डेट में देखिएगा तो इतना रेलवे दे ही रहा है। 30% में बात कर रहा हूँ, ऐसे बच्चे हैं जिनका टूथर काटने के बाद 40 से 55 नंबर आ रहा है और एनएससी में उन लोगों को 25 से 30-33 नंबर तक मिल रहा है, अब मिला है। तो देखिए ये 30% बच्चे कैसे ओपन में जाने की पॉसिबिलिटी बनता है, आप लोग देखिए यहाँ पर। इनमें मैं 25 जोड़ देता हूँ और इनमें हम 33 जोड़ देते थे, ठीक ना। तो देखिए भाइयों बंधु, देखिए बड़ा गौर से, जितने सीसीए वाले हैं ये 30% ऐसे बच्चे हैं जो कि 65 से लेकर 88 नंबर तक लान रहे हैं। इन लोगों का फाइनल कटअप बन रहा है। हमारे टीम और हमारे जितने भी रिसर्च हैं इस पर काफ़ी रिसर्च करके ये डाटा आप लोग तक पहुंचाने की कोशिश किया जा रहा है और ये रियल डाटा है। ऐसे 30% जो बच्चे हैं ये लोग ओपन में डायरेक्ट चल जाएंगे। ओपन का कटअप आप मान के चलिए 80 हो रहा है, तो ये सारे बच्चे जो है उठ के चले जाएंगे ओपन में। और जितना भी है सारे बच्चे जब ओपन में चले जाएंगे तो जितना भी एवरेज बच्चे हैं उन पे ये कटअप निर्धारित होगा। और एवरेज का मैं बता रहा हूँ, इसके बाद ये यहाँ तक आप लोग समझ गए। 30% ऐसे बच्चे हैं जिनका सीबीटी टूथट काटने के बाद 40 से 55 नंबर हो रहा है। एनएससी जो रेलवे देता है 25 से 33 नंबर मिल ही रहा है सभी को। और देखिए यदि 25 का मैं जोड़ा हूँ तो 65 नंबर, और यदि मैं 33 का जोड़ रहा हूँ जिनका हाईली मार्क्स आ रहा है 55 नंबर टूथट काटने के बाद, वो 88 हो रहा है, जो कि ओपन में मान के चलिए 80 भी कटअप जा रहा है, तो ये सारे लोग चल जाएंगे ओपन में। और सीसीए का जो है सीट जो है और सीसीए का स्कोर जो है और डिक्रीज होगा, और वहां पे रियल सीसीए वाले जितने हैं सबको मिलेगा मौका और ज्यादा से ज्यादा सीसीए भरे जाएंगे। तो देखिए 70% एवरेज बच्चों का क्या कुछ स्कोर और कैसे उन लोगों का मिनिमम कटअप बनेगा, आइए हम लोग समझते हैं। देखिए ये 70% एवरेज बच्चे हैं जिनका सीबीटी में बेचारे उन लोगों का 20 से 35 नंबर ही आ रहा है। और इनमें हम मान लीजिए एनएससी जोड़ते हैं, एनएससी में जोड़ता हूं तो 25 से 33। तो जरा देखिए तो क्या होता है, कितना नंबर हो पाता है। सेवेंटी %। गौर से देखिएगा, अभी तक आपको इतना यूट्यूब चैनल है, ये लोग इतना स्पष्ट नहीं बताए होंगे जितना कि हम लोग बता रहे हैं। इस पे काफ़ी हम लोग एफर्ट और रिसर्च किए हैं। जरा गौर से देखिए, ये 70% ये एवरेज बच्चे हैं, ये एवरेज बच्चे हैं सीसीए वाले जिनका सीबीटी में टूथट काटने के बाद 20 से 35 नंबर आ रहा है और एनएससी में 25 से 33 नंबर। तो देखिए तो ये रहा आपका भाइयों बंधु मिनिमम स्कोर। गौर से देखिए, अभी तक आपको YouTube पर किसी ने नहीं बताया होगा, मगर हमारे स्टूडेंट वाला चैनल के जरिए मैं अमित कुमार शर्मा आपको बता रहा हूँ। इस बारे में आप बड़ा गौर से एक नहीं, दो बार नहीं, 10 बार आप वीडियो को रिसर्च करके देख लीजिए। और ये वीडियो जो है काफ़ी जितने सीसी हैं सबको शेयर सब्सक्राइब कराइए और सबको बताइए कि देखिए इस चैनल के माध्यम से मिनिमम कटअप बताया जा रहा है, जो कि अभी तक यूट्यूब चैनल पर मिनिमम कटअप नहीं बता पा रहे हैं क्या होगा। मगर देखिए मैं बता पा रहा हूँ, एवरेज बच्चे जो है 70% जिनका मार्क्स जो है 20 से 35 नंबर आ रहा है। कई लोगों से हमने बात किया हुआ, हमारे
टीम रिसर्च काफ़ी लोगों से जुड़े हुए हैं सीसीए से, वो लोग बता रहे हैं कि सर मेरा तो काटपीट की इतना ही नंबर आ रहा है, ज़्यादातर इतना ही नंबर आ रहा है बच्चों का। ये सीबीटी का 2/3 मार्क्स मैं बता रहा हूँ। एनएससी तो आप लोगों को पता ही है कि रेलवे आप लोगों को क्या दे रही है और क्या आप लोगों को मिला है। तो देखिए हमारे चैनल के जरिए से ये मैं बता रहा हूँ कि फाइनली जो है मिनिमम ये देखिएगा 45 से 68 के बीच, यानी मान के चलिए ये 68 है, ये हाई होगा। ये मिनिमम जो है आपका कट ऑफ 45 होगा और देखिएगा मैक्सिमम 70 के अंदर में ही जाएगा। ये जो है सेफ जोन का मैं बता रहा हूँ और ये मैं बता रहा हूँ डेंजर जोन का। एक बार नहीं 2 बार 10 बार देखिए, ये सेफ जोन का कट ऑफ होगा मिनिमम और ये डेंजर जोन का कट ऑफ होगा मिनिमम स्कोर। ठीक है, तो ये हमारे वीडियो को बढ़िया से देख लीजिएगा। और देखिए मैं एक और बात बताने जा रहा हूँ कि नेक्स्ट वीडियो जो है आप लोगों को बहुत जल्द मैं अपलोड करने जा रहा हूँ। आप लोगों को पता है कि 2026 का जो है फरवरी महीना चल रहा है, इस महीने का अंतिम सप्ताह है और 2025 सीएन लेवल ग्रुप डी का जो है फॉर्म भरने जा रहा है। फॉर्म भरा भी गया, कई लोग भर भी दिए होंगे, कई लोग नहीं भरे होंगे। मैं काफ़ी रिसर्च करके और हमारी टीम ने जो है सेफ जोन और डेंजर जोन जो है हम लोग निकाले हैं। 1 या 2 दिन के अंदर ही हम लोग बहुत जल्द ही आप लोगों को एक्चुअल डाटा है, ये डाटा जो निकालने में काफ़ी मेहनत लगा है और एफर्ट लगा है, तो आप लोग का लाइक और सब्सक्राइब बनता है। आप तक कंटेंट जो पहुंचाने में काफ़ी एफर्ट होता है, तो आप लोग से हाथ जोड़ के विनती है कि कम से कम लाइक एंड सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और जितने भी सीसीए भाई बंधु हैं, आप लोग डरे नहीं, हताश निराश ना हो। मिनिमम कटअप यही जाने वाला है, ये अनुमानित है, थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, मगर जिन लोगों का ये इतना नंबर आ रहा है ये ऑल ओवर इंडिया में बता रहा हूँ। जो डेंजर जोन है थोड़ा सा अप एंड डाउन होगा, मगर मिनिमम जो है सेफ जोन का यही कटअप होने वाला है। और जिन लोगों का नंबर आ रहा है वो लोग हताश निराश ना हो, आप लोग निश्चिंत रहिए, आपका एक सीट पक्का है। तो देखिए हमारे चैनल में जितेंद्र सर हैं, जो कि प्लेलिस्ट में आप जाइएगा, वहां पे देखिएगा कि रीजनिंग है, मैथ है और साइंस है। ये काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं सर। सर का कहना है कि फ्री ऑफ कंटेंट जो है, फ्री ऑफ कॉस्ट स्टडी मटेरियल, जो भी जरूरत के सामान है सब कुछ हमारे स्टूडेंट वाला पर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। बस आप लोग से यही हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपने इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, प्यार दें। और आप लोग प्लीज़ रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो देखते हैं मगर कम से कम उसमें एक कमेंट नहीं करते हैं और न ही एक लाइक करते हैं। कम से कम प्यार जताइए और सब्सक्राइब कीजिए, काफ़ी लोगों तक पहुंचाइए, ठीक ना। तो मिलेंगे अगले वीडियो पर, जो कि वीडियो हो रहेगा आपका कि ये सप्ताह का, और देखिए रेलवे ग्रुप डी 2025 का लास्ट सप्ताह चल रहा है। ये कौन सेफ और कौन डेंजर जोन होगा हम लोग बहुत जल्द जारी करेंगे, कृपया उस चीज़ को देखिएगा। और आप लोगों से हाथ जोड़ के विनती है, निवेदन है कि आप लोग हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए, हम लोग से जुड़े रहिए, एक विश्वास और एक हिम्मत दीजिए, ठीक ना। तब तक के लिए सबको मेरा नमस्कार है, प्यार है, रखिए।